जय हिंद। कैसे आप सब। तो आज हम कोई एक्सरसाइज नहीं करने वाले हैं, क्योंकि एक्सरसाइज कर कर के मसल ब्रेक करते तो इसके लिए न्यूट्रिशन भी चाहिए। तो आज हम बनाएंगे पीनट बटर, और इसके लिए क्या क्या चीज़ें लगेगी मैं आपको बताने वाला हूँ। और बहुत टेस्टी लगता है खाने में और काफ़ी हेल्दी भी होता है। तो आज बनाते हैं हम पीनट बटर। तो पीनट बटर बनाने के लिए हमको नमक, शक्कर, घी और पीनट बनाना है। तो पीनट बटर बनाना है तो पीनट तो चाहिए, मतलब मूंगफली के दाने और मिक्सर। और जिस चीज़ में आपको रखना है आप वो ले सकते हैं। पीनट बनाने के बाद आपको काय में रखना है आप वो चीज़ ले लीजिए। और हाँ, आपको इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड करना है, चॉकलेटी, हनी, तो आप वो अलग से इसमें डाल सकते हैं। तो पीनट बटर बनाने के लिए हमको सबसे पहले शक्कर, नमक, थोड़ा घी, 250 ग्राम पीनट्स, एक जार, और उसमें रखने के पीनट बटर रखने के लिए कोई सा भी जार ले सकते हैं आप। इसमें अब मैं आपको बताता हूँ पीनट बटर कैसे बनाना है। अगर आपको पीनट बटर थोड़ा क्रंची रखना है तो आप इस लेवल तक भी कर सकते हैं। और अगर आपको अगर बहुत ज़्यादा ही लिक्विड टाइप में चाहिए तो आप इसको और ग्राइंड कर सकते हैं। तो बन गया है, तुम्हारे भाई ने पीनट बटर बना लिया है। अगर आपको भी बनाना है तो वीडियो फॉलो करो और आप ऐसा पीनट बटर बना पाओगे। अगर आपको इसमें कोई भी फ्लेवर ऐड करना है तो आप अपने हिसाब से फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, और जितना बनाना है आप उतना बना सकते हैं। और इसमें आपके ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं होंगे, क्योंकि आप बाहर से लोगे तो काफ़ी महंगा आता है। इसलिए तुम्हारे भाई ने तुम्हारे इतने पैसे बचाए हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और मैं खाता हूँ पीनट बटर।